अरे बच्चों, ये कौन है? जल्दी बताओ। हाँ, बंदर। अरे बच्चों, चलो बताओ, ये कौन सा जानवर है? हाँ, बिल्ली। अरे बच्चों, चलो बताओ, ये कौन सा जानवर है? प्रा। हाँ, हाथी। अरे बच्चों, चलो बताओ, ये कौन सा जानवर है? माढ़ड़। माढ़ड़। हाँ, गाय। अरे बच्चों, ये कौन सा जानवर है? हाँ, बत्तख। अरे बच्चों, चलो बताओ, ये कौन सा जानवर है? हिनहिनार। बिल्कुल, घोड़ा। वाह बच्चों, ये कौन सा प्राणी है? रोरो। शाबाश, शेर। बच्चों, ये कौन सा प्राणी है? म्याऊ।